क्या तुमने कभी सोचा है कि सफेद मोर का रंग सफेद क्यों हो जाता है, जबकि मोर का रंग तो रंग बिरंगा नीला, हरा, फिरोजी वगैरह होता है। दरअसल सफेद मोर कोई अलग प्रजाति नहीं, बल्कि इंडियन मोर जो कलरफुल होते हैं, जिनका साइंटिफिक नाम पावो क्रेस्टेडस होता है, उनकी ही प्रजाति होते हैं। दरअसल सफेद मोर का रंग सफेद होने के पीछे एक बीमारी होती है। ये एक तरह का जेनेटिक म्यूटेशन होता है, जिसे ल्यूसिज्म कहते हैं, जो इन मोरों में से कलर पिगमेंट को खत्म कर देता है या फिर कम कर देता है, जिससे ये मोर अंग्रेज बन जाते हैं। मेरा मतलब है सफेद हो जाते हैं। अब इससे तुम ये मत समझ लेना कि ये वही कंडीशन है जो इंसानों में हो जाती है, वो जो हमारी स्किन पर सफेद दाग होने लगते हैं, जिसे विटिलिगो कहते हैं। दरअसल विटिलिगो इंसान को किसी भी एज में हो सकती है, जबकि मोर का ल्यूसिज्म जेनेटिक म्यूटेशन है जो उसे पैदाइशी होता है।